हेलो गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। फिर से एक न्यू वीडियो के साथ तो आ चुके हैं, फिर से एक न्यू वीडियो के साथ। तो आज अपने को चलना है गाड़ी वॉश करवाने, पूरी गाड़ी को वॉश करवाना है पूरी ए टू जेड तक। और इसके अंदर 3-4 चीज़ें टूटी हुई, जैसे कि स्प्रिंग रिंग डिस्क ब्रेक की, और 3-4 टूटे हुए हैं जो तो बता देंगे आपको। ब्रेक व्रेक भी शूज वूज नया लगवाना है अपने को। तो अभी गाड़ी करना है कोल्ड स्टार्टर। अब चलते हैं, लेट्स गो। तो अभी आ चुके हैं अपन मार्केट में, तो घर से निकल चुके हैं। गाड़ी वैसे पिकअप भी ले रही है, बहुत कम पिकअप ले रही है, तो आज सर्विस करवाने ही चलते हैं लास्ट। तो मार्केट में आ चुके हैं, तो चलते हैं शोरूम। गाड़ी में बहुत आवाज़ आ रही है, जैसे शूज ब्रेक की आवाज़ आती है, जैसे ऐसे आवाज़ आ रही है गाड़ी के अंदर, बहुत सारी आवाज़ें आ रही है। तो चलते हैं शोरूम सर्विस करवाने। अगर वो गाड़ी पिकअप नहीं ले रही है, बहुत कम पिकअप ले रही है, देख पा रहे हो 61 पे। देखो पूरी खाँच के देखता हूँ कितनी चल रही है अभी, और उस सर्विस होने के बाद देखता हूँ। देख पा रहे हो राइट साइड में चलना है अपने को, और उसकी टेल लाइटें भी खोलनी है वैसे, तो अभी तो खोलेंगे नहीं। एक बार सर्विस हो जाए पूरी तरीके से कंप्लीट एग्जैक्टली। RPM जा रहा है, लेकिन 60 जा रही है गाड़ी। बजाज शोरूम भी आ चुका है यहाँ पे, तो अपने को चलना है नीचे। तो यहाँ पे आ चुके हैं अपन, मार्केट। बाइक सर्विस दोस्तों एवरीबडी अपनी गाड़ी की हो चुकी है पूरी सर्विस। तो देख पा रहे हो पूरी सर्विस हो चुकी है अपनी गाड़ी की पूरी तरीके से। सर्विस भी हो चुकी है, तो अब इसको चला के देखते हैं कैसे चल रही है कैसे नहीं चल रही है। तो लेट्स गो। तो अभी देखते हैं क्या सीन है। किस तरीके की आवाज़ में नहीं आ रही है वैसे, तो यहाँ से लेते हैं।